एवरीवन, दिस इज सॉल एंड इट्स बी एंड वेलकम बैक टू मुकबैंग सर। आज की वीडियो में हम फिर से करने वाले हैं 2x स्पाइसी नूडल्स चैलेंज करने वाले हैं हम। और चैलेंज तो यही है, कौन पहले अपने नूडल्स खत्म कर लेगा वही विनर होगा। मगर ये बुलडक की नहीं है, हाँ, ये बुलडक की नहीं है, ये शूप की है। 2x स्पाइसी नूडल्स हॉट फियरी फ्लेवर क्या है, ये चिली ब्लास्ट फ्लेवर है। 2x साथ लिखा है, ये 2x। जल्दी से स्टार्ट करते हैं, इससे पहले सोगी हो जाए। गर्म होती जब सीने में जलन हो रही है। अच्छा मैं ना मैंने स्टार्ट में थोड़ा स्लो खाया कि गर्म बहुत है। जो आपकी तरफ दिखा ना, जो फायरी ब्लास्ट था ना मेरे मुंह से निकल रहा है। मेरी बहुत यहाँ पे जलन हो रही है, इस जगह बहुत बुरी। जो फायरी ब्लास्ट था ना अब निकल रहा है। आपने जैसे इन पे जल्दी खाई, पहले तो मैंने खा रही स्लो से, फिर देखा आप तो बहुत तेज खा रही। मैंने पहले मतलब मेरी से भी जल्दी खत्म हो जानी थी। जो मेरे वाला नूडल्स का पैक था ना, वो थोड़ी इसमें नूडल्स ब्रोकन थी, तो मैं जब वो फोक सेंड वाली उठा रही थी ना, वो आ नहीं थी, वापस गिरी जा रही थी। फिर मैंने कहा हाथ से उठा के कोई तरीका विन करने का। मैं भी खाने से करने की, जब आपने हाथ से खाया मैं भी हाथ से। तकरीबन टाई ही कह लें, क्योंकि बी के मुंह में थोड़ा सा रह गया था और मतलब मैंने खा लिया था। इसी दफा मैं ही विनर हूँ, आप विनर नहीं हूँ। मुझे फिर भी सजा नहीं दे रही क्योंकि बराबर पहुंच गई थी। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई फूड चैनल के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।